ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। श्रीमान जी, आज आपको बताता हूँ सोमरस कैसे बनता है। वेदों में सबसे महत्वपूर्ण है सोमरस, जो कि ज्यादातर वेद में संस्कृत में केवल सोम शब्द ही लिखा हुआ है। सोम, सोमम, सोमस्य आदि आदि। ऋग्वेद में भाग 1 सूक्ति नंबर 28 मंत्र नंबर 6 में उतस्मते वनस्पते वातो विवात्य ग्रमिता अथो इंद्राय पावते सुन सोमम मूलूखलम। इस एक मंत्र के आधार पर आपको बताता हूं। वैसे तो इसमें और भी मंत्र हैं, जैसे सोमानाम स्वर्णम कुरुणी ब्रह्मणस्पते कच्छिवंतम या ओसिजा। अब आपको इसको बनाने, सोमरस को बनाने की विधि बताते हैं कैसे बनता है। इसके लिए आवश्यक सामग्री है केवल एक, ये खल और मूसल। इसको संस्कृत में वेदों में कहा गया है उलूखल। अब इसको ऐसे करके पकड़ के, इसको ऐसे करके घुमाना है तो इसमें से ये ध्वनि निकल रही है, ये ध्वनि सोमरस है। सोमानां स्वर्णं कुरुणी ब्रह्मणस्पते, सोमानां स्वर्णं कुरुणी ब्रह्मणस्पते कच्छिवंतं या ओसिजा। और दूसरा मंत्र है उतस्मते वनस्पते वातो विवात्य ग्रमित अथो इंद्राय पावते सुन सोमम मूलूखलम। ये विधि सोमरस बनाने की आज आप लोगों ने जानी। आशा है आप लोग समझ रहे होंगे। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।